إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر موت والا وقت جدو آ جاندہ ہے ایک لمحے واسطے بھی کسے نو تاخیر نہیں کیتی جائے گی لو کنتم تعلمون اللہ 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 صحیح مسلم شریف دی روایت اللہ تبارک و تعالی نے ملک الموت جنو اسی عزرائیل کہنے آم موت والا فرشتہ جان نکالنے والا فرشتہ روح قبض کرنے والا فرشتہ ملک الموت نو اللہ تعالی نے انسانی صفات دے نال متصف فرما کر کے انسانی شکل و صورت دے کر کے دنیا تے حضرت موسیٰ علیہ السلام دے کولے گھلایا حضرت موسیٰ علیہ السلام دے کولے آ کر کے ملک الموت کہندے اے نبی موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالی نے تہاڈی موت دا وقت قریب لے آندے نا تہاڈی موت دا وقت قریب آ گیا حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے سخت طبیعت دے مالک تنگ حضرت موسیٰ علیہ السلام دی طبیعت دے اندر بہت شدت ہویا کر دی سی حضرت موسیٰ علیہ السلام نو غصہ آیا صحیح مسلم شریف دی روایت کون دل دے اندر خیال آیا کون موسیٰ نبی نو موت دیاں دھمکیاں دینے والا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے او دے چہرے والا تھپڑ کڈ ماریا فرشتے دی اکھ باہر آ گئی حضرت موسیٰ علیہ السلام دے کولوں فرشتہ اللہ تعالیٰ کولے چلا جاندا ہے اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ دے نال اکھ نو دوبارہ بحال فرما دیندے مسلم شریف دے الفاظ مبدوران دا پیانا جا کر کے اللہ تعالیٰ نو کیا جاندہ ہے گزارش کیتی جاندی ہے اللہ جی تو ہاڈے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام موت والا لفظ سننا برداشت نہیں کر دے انہوں نے تے میرے منہ تے تھپڑ کڈ ماریا ہے نا اللہ تعالیٰ نے دوبارہ ملک الموت نو روانہ فرمایا ملک الموت آ کر کے گزارش کر دے نبی موسیٰ جی اللہ نے مینوں پیغام دے کر کے گھلایا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نو ملک الموت آ کر کے کہندا اللہ دے نبی جی اللہ تعالی نے مینوں گھلایا ہے اگر تسی دنیا تے مزید رہنا پسند فرماندے ہو بیل دی کمر تے ہاتھ رکھو جتنے بال تواڈی ہتھیلی مبارک دے نیچے آن گے اتنے سال تواڈی زندگی نو بڑھا دتا جائے گا حضرت موسیٰ علیہ السلام علی نبینا بیان کر دیں اچھا بعد اندر کی ہوئے گا فرشتہ کہندا ہے بعد اندر اللہ دا وعدہ آ جائے گا اللہ دے حضور پیش ہونا ہوئے گا حضرت موسیٰ علیہ السلام کہندے نے بعد اندر بھی اللہ دے حضور حاضر ہونا مینوں اللہ دے حضور ہن ہی حاضر کر دیتا جاوے مگر میری ایک شرط ہے مینوں بیت المقدس والی زمین تے جا کر کے دفن کیتا جائے مسلم شریف دے الفاظ اللہ نے زمین نو کلوز فرما دیتا زمین نو سکڑنے دا حکم دیتا اتنی قریب زمین بیت المقدس والی آ گئی کہ پتھر سٹیا جاوے بیت المقدس دے اندر چلا جائے حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ نو پیارے ہو گئے اللہ ہو اللہ اللہ میں جو عرض کیتا ہے نا کل نفس ذائقۃ الموت
फामी हर चीज ने मौत दा जायका चखना है ना। वयबका वजह रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, मेरे तेरे रब ने बाकी रहना है। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह। इधरों हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम मस्जिद बनांदे पेने, मस्जिद बनांदे पेने, सुभान अल्लाह। मस्जिदां बनाना नबिया दी सुन्नत, नबिया दा तरीका, नबिया दा पेशा। नबी मस्जिद बनाया कर दें, नबिया दे गुस्ताख और नबिया दे ना फरमान। मस्जिदां नू गैर आबाद कीता कर देने, मस्जिदां नू दूर मस्जिदां दे नाल दूसरे तरीके दे नाल पेश आया कर देने। मस्जिदां तो अपने जाती मफाद हासिल कीता कर देने गंदे लोग। अल्लाह माफ फरमाए, अल्लाह याज़ुबिल्ला। मस्जिद बना रहे ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, असी तुसी की बना रहे हैं? मस्जिद बना रहे हैं। हजरत सुलेमान भी मस्जिद बना दे पेने, मस्जिद बनाना अंबिया दी सोहनी सुन्नत, सोहना कम। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह। मलकुल मौत करके कहना है, अल्लाह दे नबी जी तुहाड़ी मौत दा वक्त करीब आ गया है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह दे हुजूर गोश गुजार होंदे, अल्लाह दे हुजूर अर्ज करदे ने, अल्लाह जी मैं बैतुल मुकद्दस बनांदा पिया, मस्जिद अक्सा बनांदा पिया, इनू तामीर तेरी एक मखलूक कर दी पई है ना। अगर मैं आगे पीछे हो गया ते भज जाएंगे, मस्जिद दी तामीर नहीं करेंगे ना। अल्लाह ताला ने हुक्म इरशाद फरमाया, पैगंबर सुलेमान अलैहिस्सलाम तुसी शीशे दा एक बॉक्स तैयार करवाओ। शीशे दा बॉक्स तैयार करवा लिया गया। फरमाया, हुक्म होया, एक आसा लो, सोटी लो। सोटी ले ली गई, पकड़ ली गई, ओनू अपनी ठोड़ी दे नीचे रख लो। अल्लाह दे नबी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम उस आसे नू, उस सोटी नू अपनी ठोड़ी दे अंदर ले लेंदे ने ना, ठोड़ी दे नीचे रख लेंदे ने। अल्लाह मलकुल मौत नू हुक्म इरशाद फरमांदे ने, ओ अपने पैगंबर दी रूह कबज करने दा हुक्म देंदे ने। अल्लाह ताला मलकुल मौत उन्हां दी रूह नू कबज फरमा लैंदा है ना। इधरों अल्लाह ने इस नक्शे नू अपने कुरान पाक दे अंदर, अल्लाह ने सूरत सबा दे अंदर बड़े ही आसन अंदाज दे नाल, बड़े ही खूबसूरत तरीके दे नाल अल्लाह ताला ने बयान फरमाया। मालिकुल मुल्क ने फरमाया, फलम्मा कज़ैना अलैहिल मौत मा दल्लहुम अला मौतिही इल्ला दब्बतुल अर्ज़ी। अल्लाह ताला फरमाने ने, असी अपने पैगंबर दी वफात दी किसे नूं इत्तला नहीं दिती, किसे नूं असी खबर नहीं होन दिती, लेकिन एक ऐसा दाबतुल अर्ज़, एक जमीन वाला, एक ऐसा हशरातुल अर्ज़ दे विच्चों एक ऐसा कीड़ा जिन्हों दीमक बोलिया जाता है, घुण बोलिया जाता है, असी उसनों इत्तला दिती ना। कीड़ा ताकुलु मिन साता। मालिकुल मुल्क ने फरमाया, उस आसे नू, उस सोटी नू खाना शुरू कर देंदा है, उदे अंदर घुन लग जांदा है। इधरों अपना कम करता रहिंदा है, इधरों दूसरी मखलूक ओ मस्जिद तमीर करदी रहिंदी है ना। इधरों मौने अपना कम तमाम फरमाया, अल्लाह दा हुक्म जिस तरह होया, मस्जिद भी मुकम्मल हो गई। इधरों अपना दीमक ने अपना कम वखा दिता। फलम खरत बयन तिल जिन्नो, अल्लाह फरमांदे ने, फलम खर्रा, जदों उस कीड़े ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम दे सोटे नू, उन्हां दे आसे नू दीमक दे नाल खा लिया, अल्लाह दे पैगंबर खर्रा गिर गए।
तबयनतिल जिन्नु, अल्लाह फरमाने ने जिन्नत इस बात नु अल्लाह ने वाजे फरमा दिता, अल्लाहु कानु यालमून अल्गैबा, अल्लाहु कानु यालमून अल्गैबा। जिन्नात कहने लगे और जान लो अल्लाह तो इलावा कोई इल्म गैब नहीं जे जानदा, कोई हिसाब लगा करके दसने वाला नहीं जानदा। आए रोज मेनू बदना जे तलबे नो फोन आए रहते ने कारी साहब हिसाब लगा करके दसो, परेशानी बड़ी है, दो भैंसा गुम हो गई, फुला मामला हो गया। जी दसो जी हिसाब कर लेंदे हो, हिसाब एक बात दा करवाना है ना। अस्तगफिरुल्लाह अल्लाह याजुबिल्लाह, अल्लाह ने अपने कुरान दे अंदर बड़ी वजाहत नाल मसला बयान फरमाया, ए सब दे सब हिसाब किताब लगाने वाले दीन दे भी डाकू, अकीदे दे भी डाकू, मालो मता दे भी डाकू। अल्लाह हु अल्लाह अल्लाह मालिकुल मुल्क ने फरमाया, ए जिन की कहंदे ने ना अल्लाहु कानु यालमून अल्गैबा, अगर असी इल्मे गैब जान दे होंदे माल बिसू माल बिसू फिल अज़ाबिल मुहीन, असी किसे सूरत भी इत्थे ना ठहरे रहंदे। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह अगली बात करते जाइए ना, अपनी बात नू इख्तिताम दी तरफ लेकर के जांदे जाइए। इधर मेरा तेरा कोई बंदा वफात पांदा है ना, बीमार हो जांदा है, रात अद्धी रात दी ढली होई है ना, बीमारी बढ़ती जा रही है बढ़ती जा रही है। दसिया जांदा है हुण बीमारी कंट्रोल तो बाहर होंदी जा रही है, सदो किसे डॉक्टर हकीम नू सदो। अल्लाह अपने कुरान दे अंदर नक्शे नोट फरमांदे ने ना, इधर पूछा जा रहा है बेटे कन्नी लगे होए ने, बहना ते भाई लागे लागे हो करके वेखदे ने, जनाब जी साडा जाने वाला कोई अपनी रकम दाई दस जावे, साडा जाने वाला कोई जायदाद दाई दस करके चला जाए, साडा जाने वाला कोई बैंक बैलेंस दाई दस करके चला जाए, कोई प्लाट ते कोई कोठी ते कोई बंगले दाई दस करके चला जाए। हो सकता है दुनिया दे अंदर उन्हें कोई जमा पूंजी कट्ठी करके रखी होवे, साढ़े काम आ जाए। ये सारे अपने अपने मतलब वास्ते कन्नी लगे हुए ने ना। अल्लाह फरमांदे ने ना एदी बीमारी बढ़ती जा रही है बढ़ती जा रही है, इतों तक के मालिकुल मुल्क ने फरमाया, डॉक्टर इनू जवाब दे देंदे ने ना, इधरों इधरों आवाजां दित्तियां जांदियां ने ना, वकील मन राक, सदो किसे दम दरूद वाले नु सदो, किसे डॉक्टर ते हकीम नु सदो, किसे इलाज मुआलजे करन वाले नु सदो। सुने फुलां दे दम दरूद अंदर बड़ी शिफा है, फुलां दी जुबान अंदर बड़ा असर है, फुलां आकर के वेख जाए अल्लाह ताला ओदी नेकी दी वजह तो ओदी बरकत ते ओदी रहमत दी वजह तो खुशहालियां कर देंदे ने ना, नेक बंदियां दियां खुशहालियां होया कर दियां ने ना। इवें दे मुतालबे किते जांदे ने, अल्लाहु अल्लाह अल्लाह इधरों वसीयतां कीतियां जांदियां, नसीहतां कीतियां जांदियां ने, फुलां कोलो इतने पैसे लवणे ने, फुलां कोलो इतने लवणे ने, फुलां कोलो इतने लवणे ने। ऐसे भी बच्चे होंदे ने ना, अल्लाह माफ़ फरमाए, अज बच्चियां दी तरबियत अच्छी कर जाइए, कल नू दुनिया तो जाना ही जाना। सियालकोट दी सरजमीन हजरत वालिद गिरामी सियालकोट दी सरजमीन बयान फरमांदे ने, एक साहिब दा जनाजा पढ़ाने वास्ते हजरत वालिद गिरामी फरमांदे ने, एक बंदा लोग जमा होए जनाजा हो रहा है ना, जनाजे तो पहले हसबे मामूल कारी साहब ऐलान फरमांदे ने, लोगों किसे ने कर्ज लवना होए मैयत दे कोलों ते कर्ज ले लो,
अज इत्थे दे बच्चे भी मौजूद ने। एक बुजुर्ग बाहर आए सफ दे अंदरों आ करके कहंदे ने इन्हां दे बच्चियां नूं भी पता है, इन्हां नूं भी जिंदगी दे अंदर पता सी, इस बंदे ने मेरा इतने लाख रुपए कर्जा देना है ना। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, लोगों ने देखिया ए औलाद जिदे वास्ते मैं तू हलाल हराम दी तमीज नहीं कर दे। ओ बच्चे जनाजा छड़ करके दौड़ गए, जनाजे दे अंदर शामिल ना होए, कर्ज ना दिता बाप दा, बाप दे पैसे हड़प कर ले और बाप दा कर्ज वापस ना किता इस गंदी औलाद ने। की फायदा दुनिया कमा करके औलाद नू गंदा बनाने दा की फायदा। अज दीन वाले बना जाइए, कुरान वाले बना जाइए, हदीस वाले बना जाइए, अल्लाह तो दे रसूल वाले बना जाइए। लोग इंतजार कर दे रहे जनाजा अगे प्यारिया, बच्चियां दे विच्चों चार बच्चियां दे विच्चों बेटियां विच्चों कोई नहीं जे आया। लिहाजा उस बुजुर्ग ने अगे हो करके ऐलान फरमाया, लोगों नू एक नसीहत फरमाई, फरमान लगे ओ लोगो इस गंदी औलाद वास्ते हेरा फेरियां कर दियो, इस गंदी औलाद वास्ते। ज़िमनन गल याद आ गई, अल्लाह दे नबी एक मर्तबा जनाजा पढ़ाने वास्ते तशरीफ ले आए, मेरे नबी ने फरमाया लोगो क्या इस मैयत ते कोई कर्ज है। दसिया गया अल्लाह दे नबी जी, जी इस मैयत ते इतने दरम या इतने दिनार कर्ज है। अल्लाह दे नबी ने फरमाया मैं मुहम्मद मकरूज मैयत दा जनाजा नहीं पढ़ावांगा, ए दुनिया ए दुनिया अपने हिसाब किताब कर लईए, कर्ज अदा कर लईए दुनिया ते। हजरत एक सहाबी अगे होए हाजिर होए, अल्लाह दे नबी जी मैं इहदा कर्ज अदा कर देंगा। अल्लाह दे नबी ने फरमाया अगर तू कर्ज अदा करेगा तो मैं मुहम्मद दा जनाजा पढ़ावांगा। उन्होंने अपने जिम्मे कर्ज लिया, अल्लाह दे नबी अगे वधे, अल्लाह दे नबी ने उन्होंने जनाजा पढ़ाया। अगली नमाज ते अगले दिन मेरे नबी दे सहाबी मेरे नबी नू नजर आए। अल्लाह दे नबी ने पूछा प्यारे सहाबी क्या अपने फोत होए हुए भाई दा कर्ज अदा फरमाया है। जी अल्लाह दे नबी मेरे को अले तक बंदोबस्त नहीं होया। अल्लाह दे नबी ने फरमाया जल्दी करो दा कर्ज अदा फरमा। अल्लाह दे नबी ने हुक्म दिता अगली नमाज ते फिर इकट्ठे होए। अल्लाह दे नबी ने फिर पूछया प्यारे सहाबी दसो जरा क्या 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 उस बंदे दा कर्ज अदा फरमा दिता। जी अल्लाह दे नबी जी कर्ज अदा फरमा दिता। अल्लाह दे नबी ने फरमाया हुन दी मैयत नू सुकून होया है। ओ लोगो की कुछ हड़प कीती जाने आ, ओ दुनिया केड़ी दुनिया दे पीछे लगे हुए आ। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, मालिकुल मुल्क ने मैं केड़ी गल बयान करदा पिया सा, ओ बंदा बयान करदा है ना, कहंदा लोगो इस औलाद वास्ते लोगां नाल हेरा फेरियां करदे हो, ए औलाद वास्ते क्यों इस औलाद वास्ते इंदे गंदे कम करदे हो, क्यों धोखे ते फराड करदे हो, क्यों लोगां दा हक छीन करके अल्लाह दे मुंह दे अंदर पा देंदे हो, इन्हां नूं जहन्नम दा बालन ते जहन्नम दी अग बना देंदे हो। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, इधरों देखो इक ते मौत इस तरह दी होया करदी है जेड़ी मेरे तेरे दौर दे लोगां नूं आंदी है। इक मौत अल्लाह ने अपने कुरान पाक दे अंदर सूरतुल बकारा दे अंदर अल्लाह बोलदे ने पहले सपारे दा आखरी वर्का है ना, अल्लाह फरमांदे ने अम कुंतुम शुहदा इज हजर याकूब अल मौत, क्या तुसी लोग उस वक्त हाजर सो, उस वक्त मौजूद सो जदों साडे बंदे बरगुजीदा पैगंबर याकूब अलैहिस्सलाम ते मौत दा वक्त आया। मैं अपने कोलो गल नहीं करदा पिया, अल्लाह दा कुरान पढ़दा पिया। अल्लाह फरमांदे ने यहूदो नसारा याकूब अलैहिस्सलाम दा नाम लै करके
अपने अपना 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 दीन चमकाने वाले, अपनी अपनी बात नु फौकियत अहमियत देने वाले। क्या तुसी उस वक्त हाजर सो जदो याकूब अलैहिस्सलाम दे कोले वक्त आ गया, ओ अपने रब कोले जाने दी तैयारी फरमांदे पे। और तैयारी किस तरह, अल्लाह ने अपने कुरान दे अंदर नक्शा खिंचया। मालिकुल मुल्क ने क्या ही खूबसूरत तरीके दे नाल बयान फरमाया, फरमाया एक ही कहंदे ने इज कॉल अली बनी मा तअबुदून मिन बादी, ए मेरी औलाद और मेरे बेटे हो, मा तअबुदून मिन बादी, मेरे बाद किदी इबादत करोगे? मौत है ना, साड़ी मौत एक अल्लाह दे पैगंबर दी वफात। अल्लाह ने फरमाया अपने कुरान दे अंदर, साड़ियां गल्लां ते पैगंबर अलैहिस्सलाम दियां गल्लां क्या साडे ते बातां असर नहीं कर दियां? औलाद दे कन्ना दे अंदर अज ये गल्लां सुनियां, उन्हां दे कन्ना दी कैपेसिटी इन्हां गल्लां दे सुनने दी बनाएगा, ते कल फौत होण लग्या तेरी गल सुनणगे। ओ याद रख लो, जेड़ा बंदा आम दिनां दे अंदर नमाज नहीं पढ़दा और रमज़ान दे अंदर भी नमाज छड़ देंदा है, जेड़ा बंदा रमज़ान दे अंदर तरावी दा ख्याल नहीं करता, तरावी नू पूरी कोशिश दे नाल बगैर शरी उजर तो पढ़ने दी कोशिश नहीं करता, ओ बंदे कोलो ताक रातां दा क़याम मिस हो जांदा है। ओदी तबीयत अंदर रब दे अगे खड़ा होना शामिल ही नहीं होया होंदा। ओ याद रखो, असी इस तरह की तबीयत बनाइए, इस तरह का मिजाज बनाइए, इस तरह की अपनी कैफियत बनाइए। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम पता चलिया अपनी जिंदगी के अंदर अपनी औलाद नो तौहीद वाला सब तो बड़ा सबक याद करवाया होया सी। आखिरी वक्त के अंदर भी अपनी औलाद नो रब की वहदानियत और रब इबादत वाला सबक याद करवांदे पए ने। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह, मेरे तेरे विचों किदा बाप किदा भाई किदा दादा ते किदा नाना अपनी औलाद नू फौत होण दे वक्त रब दी इबादत याद करवा रहा है? नहीं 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 नहीं, असी ते कित्थों ऐवें दे, ना असी नबियां दियां जिंदगियां पढ़िए, ना असी कुरान दा मुतालिया करिए, ना औलाद नू दीन इस्लाम दी अहमियत और कदरों मंजिलत ददरस दईए। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह, याकूब अलैहिस्सलाम बयान कर देने इल काल लिबनी मा तअबुदून मिन बादी, मेरी औलाद मेरे बेटे हो, मेरे तो बाद क्या तुसी किदी इबादत करोगे? ना औलाद नु तरबियत कीती होई, औलाद नु दसिया होया। मैं बार बार गल याद करवाण वास्ते करदा, अपनियां औलादां नु चला दईए नबियां दी सुन्नत ते। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह, औलादां नु मस्जिद वाले बना दईए, औलादां नु कुरान वाले बना दईए, औलादां नु हदीस वाले बना दईए। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह, कालू अल्लाह दा कुरान बयान फरमांदा है, सारे एक जुबान हो करके बोलते ने नाबुदु इलाह का व इलाह आबाई का इब्राहिम व इस्माइल व इसहाक। कहंदे किले असी उसे दी इबादत करांगे जिदी इबादत साडे अबाओ अजदाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम अपनी जिंदगी दे अंदर करते रहे, असी उनकी इबादत करांगे ना। कहंदे किने इलाहां वाहिदा,
साडा इको इला जो इला साडे अबाऊ अजदाद इब्राहिम इस्माइल इसहाक अलैहिम सलाम दा इला ओहे साडा इला व नहनु लहु मुस्लिमून असी मुती और फरमा बरदारां दे विचो हो जावांगे ना। इत्थे लड़ाइयां पै जांदियां झगड़े पै जांदे ने बेटियां भाइयां दे बाइयां दे हक्के खाने दी वजह तो हक्के विरासत खाने दी वजह तो बेटियां बेटियां दे हक्के विरासत गजब कर जाने दी वजह तो उस दहलीज ते चढ़दियां नज़र नहीं आंदियां उस घर दे अंदर दाखल होंदियां नज़र नहीं आंदियां। असी अपनियां औलादां नूं की बना दिता दीन तो दूर करके मादियत परस्ती ने हाय दुनिया दुनिया दा माल दुनिया दे माल नूं तरजीह देंदिया होया औलादां नूं किधर लै करके चले गए हैं। अल्लाह दे नबी ने फरमाया मेरे पैगंबर अलैहिस सलातु वस्सलाम ने बयान फरमाया ए ओहो माल फरमाया फरमाया के वैलुन लिकुल्लि हुमज़ातिल मज़ा अल्लज़ी जमा मालं वअद्दा ए माल जिदे जमा करने दे अंदर बंदा लग्या रहंदा है हर वक्त 99 तो 100 दे चक्कर दे अंदर पिया रहंदा है ना। मगर इनो अल्लाह दे नबी दा दूसरा फरमान याद आया पैगंबर अलैहि सलातु वस्सलाम ने बयान फरमाया ए बंदा जिदी लो रब नाल नहीं जिन्नू अपना मरना याद नहीं सफर आखरत भुलिया होया बंदा अल्लाह दे नबी ने फरमाया दुनिया दा पुजारी ते दुनिया दा दिलदाता बंदा ए दुनिया नू अपना सब कुछ बनाने वाला अपनियां ख्वाहिशात नू पूजने वाला तागूत दी इबादत करने वाला बंदा अल्लाह दे नबी ने फरमाया ए ओ बंदा जे ए ओ बंदा जे ए बंदे दे बारे फरमाया इनू अगर दो वादियां सोने दियां दे दित्तियां जान दो जंगल दे दित्ते जान तीसरे जंगल दी ख्वाहिश करके सोएगा के सुबह होन तो पहले तीन जंगल होए होन एदी प्यास एदी दुनिया दी हवस ए दुनिया दा माल नहीं जे भर सकदा या ते कबर दी मिट्टी भरेगी या जहन्नम दी अग दुनिया दा हवसे दा भरेगी। अल्लाह माफ़ फरमाए फरमाया अल्हाकुम तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर कबरां वेख लईयां कबरां अंदर की मतलब कबरां अंदर चले गए लेकिन अल्हाकुम तकासुर माल दी कसरत ने माल दे ज्यादा करने दे लालच ने हलाक कर दिता। अल्लाह माफ फरमाए एहो जे बंदे भी आंदे ने जिन्हां नूं लोग खतीबे शिया वकीले सहाबा खतीबे आलमे इस्लाम खतीबे सहाबा खतीबे अहले बैत मैं किन किन अलकाब दे नाल याद करा फजीलतु शेख हजरत कारी अब्दुल हफीज साहब रहमतुल्ला अले अज ते रहमतुल्ला अले कहन दे नाल जुबान अड़दी पई है ना जुबान तो क्या ही नहीं जांदा साढ़े बुजुर्ग रात दुनिया का सफर कूच फरमा करके अल्लाह दे हुजूर पहुंच गए अल्लाह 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 आज तो कुछ साल पहले दी बात है हजरत बाबा जी बहुत शदीद बीमार असी पता लवन वास्ते गए बाबा जी दियां अखां दे विचों रहमतुल्लाह अले हजरत होरां दियां अखां दे विचों साढ़े असी आप उन्हां नूं अपनी जिंदगी दे अंदर उन्हां दी जिंदगी दे अंदर असी दादा जी दे लकब नाल याद करदे बुलांदे ते दादा जी कह करके बुलांदे दादा जी नूं असीं देखिया उन्हां दियां अखां चों आंसू बहंदे पए। मेरे बड़े भाई मोहतरम कारी अब्दुल हफीज साहब बिरादरे अकबर गुजारिश करदे ने दादा जी केड़ी वजह तो रो रहे हो क्यों अखां चों आंसू आ रहे ने कहंदे ने मैनू इवें लगता है जिस तरह मेरा वक्त आखर आखरे 6-7 साल इस बात नू हो गए त
तकरीबन इतने ही हो गए। फरमांदे ने मैं देख रहा मेरी जिंदगी दे अंदर कोई ऐसा अमल जेड़ा मैं अल्लाह दे हुजूर ले करके हाजिर हो जावा। ते मैनू अपनी जिंदगी दी 1952 दी तहरीके खत्मे नबूवत याद आई, जदों हुकूमती मशीनरी मरजिया दे कादियानिया दे नरगढ़ दे अंदर ते उन्होंने सानू पकड़ लिया, कोट लखपत जेल दे अंदर सानू गिरफ्तार कर लिया। जुर्म की के खत्मे नबूवत दा नारा लगाने वाले मुजाहिद खत्मे नबूवत हजरत वकीले साहबा वाहले बैत खतीबे शिया कारी अब्दुल हफीज साहब फैसलाबादी रहमतुल्ला आले फरमांदे ने सानू जेल विचों कोट लखपत जेल दे चौक चो बाहर कढ़ के लोगों के सामने सानू कोड़े मारे जांदे नबी दी खत्मे नबूवत दे उत्ते पहरा देने दे जुर्म दे अंदर। मैं वेखिया मेरा एक अमल ऐसा है जड़ा मैं अल्लाह दे हुजूर ले करके हाजिर हो जावांगा। मैं खुश हो गया, वो एहो जी जिंदगी बना करके जा, एहो जी अपना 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 गुजर बसर इस तरह का करके जा, कोई जिंदगी दे अंदर एक नेकी ऐसी कर जा जड़ी अल्लाह दे हुजूर हाजिर होन लग्या बंदे नू याद आ जाए। हजरत कारी साहब बेहतरीन अदीब सन, बेहतरीन खतीब सन, बड़े मेहमान नवाज सन, बयाक वक्त अरबी फारसी उर्दू सिंधी पंजाबी दे अंदर बिल्कुल अपना मलका रखने वाले नाबगे रोजगार शख्सियत सन हजरत कारी साहब। अपने आप दे अंदर एक जहान सन। बाबा जी दे बारे दे अंदर एक शायर लिखदा है ना, लिखदा किए एक मुसाफिर तक देर ठहरा यहाँ अपनी मंजिल को आखिर रवाना हुआ, बात कल की है महसूस होता है ये जैसे बिछड़े हुए एक जमाना हुआ। आह कल तक जो था रौनक़े ज़िंदगी आज शहरे खामोशां की जीनत बना, महब्बतों का उल्फतों का दिया बुझ गया, कारवाने जहानत शराफत लुटा, जिंदगी से खफा हो के वो चल दिया, जीते जी जो किसी से खफा ना हुआ वो रौनक की सूरत में गुजरा जहां अपनी मंजिल को आखिर रवाना हुआ। दीवारों दर्रो दिए बहरो बर्रो दिए चढ़ के कंधों पे जब वो रवाना हुआ, बुलाया सरकार ने और वो चल दिया, मौत का बस एक बहाना हुआ। बाबा जी अपनी जिंदगी अंदर फरमाया कर दसन कुछ ऐसे भी लोग उठ जाएंगे दुनिया से कि जिन्हें ढूंढने निकलोगे मगर पा न सकोगे, कलियों को मैं सीने चला हूँ सदियों मुझे गुलशन की फिजा, हाँ सदियों तुझे गुलशन की फिजा याद करेगी।